Good morning, students. Today we will start with our next chapter of comparative anatomy, that is the circulatory system. Circulatory system will include two topics under it. First is the evolution of the heart, in which we will study the comparative account of the different types of the hearts which are present in the vertebrates and the evolution of the aortic arches. So coming to the heart first, heart हमने पहले सबका हार्ट देखना है कि किस तरह से जो डिफरेंट वर्टिब्रेट्स हैं उसमें हार्ट जो है उसमें कैसे कैसे धीरे धीरे चेंजेस आए हैं. सबसे एडवांस्ड हार्ट जो है दैट इज प्रेजेंट इन केस ऑफ द बर्ड्स एंड द मैमल्स, हाउ इट इज मोर एफिशिएंट एंड व्हाई इट इज मोर एफिशिएंट देन द अदर एनिमल्स. ठीक है, पहले हम देखेंगे सबका कंपेरिजन, उसके बाद हम देखेंगे हाउ द एवोल्यूशन ऑफ द हार्ट दैट हैव टेकन प्लेस. Now what is heart? You all know heart is actually a pulsating organ which rhythmically beat to provide oxygenated blood to the entire body, and the deoxygenated blood is being supplied to the respiratory surface. At the respiratory surface it is being oxygenated. Heart itself that don't ऑक्सीजनेट द ब्लड, हार्ट में कभी भी ऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड नहीं होती है. सिर्फ ये जो आपका डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसको रेस्पिरेटरी सर्फेस पे लेके आता है. रेस्पिरेटरी सर्फेस अलग अलग तरह के होते हैं वर्टिब्रेट्स में, हमने स्टडी किया है. जैसे कि आपके फिशेज है उनमें जो गिल्स है दीज आर दी मेन रेस्पिरेटरी सर्फेस. नो डाउट स्विम ब्लैडर आर ऑल्सो देयर इन केस ऑफ द मेनी ऑफ द बोनी फिशेज, बट मोस्टली द गिल्स आर द रेस्पिरेटरी सर्फेसेस. इन केस ऑफ योर amphibians, skin is the main respiratory surface, and in case of the land vertebrates the lungs are the main respiratory surface. So heart kya karta hai, heart respiratory surface ke liye impure blood bhejta hai, jahan pe wo impure blood ya the deoxygenated blood wo jab respiratory surface pe pahunchega to uski oxygenation ho jayegi, fir wo oxygenated blood jo hai wo fir puri body ko supply kiya jata hai. ठीक है, बिकॉज द ऑक्सीजन दैट इज वेरी मच रिक्वायर्ड बाय द एंटायर बॉडी फॉर द प्रोसेस ऑफ द रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन इन विच द कॉम्प्लेक्स फूड इज बीइंग ब्रोकन इनटू द सिंपलर फॉर्म एंड वी गेट एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ द एटीपी. नाउ हार्ट, इफ यू टॉक अबाउट द हिस्टोलॉजिकल लेयर्स, जैसे हमने डाइजेस्टिव सिस्टम में देखा था हमारी जो डाइजेस्टिव ट्यूब है उसमें किस तरह की हिस्टोलॉजी प्रेजेंट है, उसकी इनर लेयर्स किस तरह की है, वैसे ही हमारा जो हार्ट है अगर उसकी वॉल्स की बात करें सो उसमें थ्री मेन लेयर्स होती है. द आउटर मोस्ट लेयर इज द एपिकार्डियम, द मिडल लेयर इज द मायोकार्डियम, एंड द इनर मोस्ट लेयर इज द एंडोकार्डियम. नाउ दिस एंडोकार्डियम इज द इनर मोस्ट लेयर ऑफ द एंडोथेलियम एंड मेड अप ऑफ द इलास्टिक सब एंडोथेलियल कनेक्टिव टिश्यू. इफ यू टॉक अबाउट द मायोकार्डियम, दिस इज एक्चुअली द मस्कुलर लेयर मेड अप ऑफ द कार्डियक मसल फाइबर्स. नाउ यू ऑल नो वी हैव थ्री टाइप्स ऑफ मसल्स इन अवर बॉडी. First are the striated, then are the non-striated, and the cardiac muscles are the most peculiar muscles which are present in the heart only. ठीक है, so ये जो cardiac muscles होते हैं ये सिर्फ आपके heart में present होते हैं, और ये इनका जो amount है वो ventricle में ज्यादा होता है, इसी वजह से हमारा ventricle region जो होता है वो काफी thick होता है. Outermost layer is made up of the epicardium, which is having the visceral pericardium on the outer free surface. Now, your cardiac walls. Walls कौन से आ गए आपके, चाहे आपका वो mitral valve हो या back aspect valve हो, या तो वो सारे के सारे सिर्फ किससे बने होते हैं आपके endocardium. That they don't have the myocardium and the epicardium. Now coming to the blood supply. Blood supply, you all know the heart, it is being supplied by the coronary circulation. It includes the coronary arteries which supply the pure blood or the oxygenated blood to the heart, and coronary veins which get the deoxygenated blood from the heart wall. Now what is pericardium? Pericardium bhi hum sabko pata hai. Pericardium is the cavity where your heart is actually located. It is having two layers. The inner lower layer is called as the visceral pericardium, and the outermost layer is the parietal pericardium.
अब ये जो आपकी विसरल पेरिकार्डियम और पेराइटल पेरिकार्डियम होती है, इनके बीच में एक वॉटरी फ्लूइड होता है जिसे हम बोलते हैं पेरिकार्डियल फ्लूइड। दिस पेरिकार्डियल फ्लूइड इच अलाउज द फ्रिक्शनलेस मूवमेंट ऑफ द हार्ट, कि जब हार्ट आपका बीट करता है तो कभी फ्रिक्शन ना फील हो और आपके हार्ट को कोई मैकेनिकल इंजरी ना हो, इसके लिए पेरिकार्डियल फ्लूइड जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ कमिंग टू द डेवलपमेंट, द हार्ट दैट इज डेवलप फ्रॉम द मेसोडर्म, लेट सी द डायग्राम हियर, दिस इज द डायग्राम। तो ये आपने बहुत डिटेल में नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा इसको देख लेना है कि किस तरह से डेवलप होता है हार्ट का, अदरवाइज इसके ऊपर क्वेश्चन कभी नहीं आएगा, राइट। नाउ दिस इज द डायग्राम वेयर द हार्ट हाउ इट इज बीइंग डेवलप्ड हैव बीन शोन। अभी हमने जब डेवलपमेंट बायोलॉजी स्टार्ट की थी तो हमें पता है हमारी बॉडी की थ्री मेन जर्मिनल लेयर्स होती है, एंडोडर्म, देन वी हैव द एक्टोडर्म एंड द मेसोडर्म। नाउ दिस इज द मेसोडर्म, जो आपकी मेसोडर्म है, मेसोडर्म भी यहां पर टू जो आपकी लेयर्स है उसमें डिवाइड हो जाती है लेटर स्टेजेस पे जाके। द अपर लेयर इज कॉल्ड एज द स्प्लैंकनिंग मेसोडर्म एंड द इनर लेयर इज कॉल्ड एज द सोमैटिक मेसोडर्म, ठीक है। और ये जो आपकी मेसोडर्म है, इस मेसोडर्म के बीच में ही आपकी सिलोम, सिलोम यानी कि बॉडी कैविटी बनती है, ठीक है। सो बॉडी कैविटी इज फॉर्म बिटवीन द मेसोडर्म। अब इसके बीच में ही थोड़े से आपके जो मेसोडर्म के ही सेल्स हैं कॉल्ड एज द मेसेनकाइमल सेल्स, दे अपीयर, ठीक है। ये थोड़ा सा इसके एंडोडर्म के बिल्कुल नीचे जो है वो अपेयर हो जाते हैं एंड दिस कैविटी इज कॉल्ड एज द सब जर्मिनल कैविटी। नाउ लेटर ऑन व्हाट विल हैपन, दीज सेल्स दैट इज द सेल्स विच आर प्रेजेंट इन द सब जर्मिनल कैविटी, द मेसेनकाइमल सेल्स, दे विल एग्रीगेट, वो इकट्ठे हो जाएंगे एकदम आपस में जुड़ के और एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बना देंगे जिसे हम बोलेंगे एंडोकार्डियल ट्यूब। ये एंडोकार्डियल ट्यूब ही अल्टीमेटली आपका जो है वो हार्ट की फॉर्मेशन करती है, ठीक है। सो ये ट्यूब सॉर्ट ऑफ बनेगी, एक्चुअली क्या है, ये ब्लड वेसल है। शुरू में आपकी एक सिंपल ब्लड वेसल बनती है और ये ब्लड वेसल ही बाद में मॉडिफाई होके आपका हार्ट बनाती है, ठीक है। तो ये जो हमारी ब्लड वेसल बन गई है जो काफी थिक है, इसकी आउटर मोस्ट लेयर है एपिकार्डियम, मिडिल लेयर इज मायोकार्डियम एंड द इनर मोस्ट लेयर इज द एंडोकार्डियम, ठीक है। सो हमें क्या पता लगा, हमें ये पता चला कि हमारा हार्ट जो है दैट इज मेड अप ऑफ द मेसोडर्म। नाउ लेटर ऑन ये देखो, पहले इस तरह से ट्यूब बनेगी हमारी हार्ट ट्यूब, ठीक है। और हार्ट ट्यूब जिस एरिया में बनती है उसकी जो कैविटी है वो कैविटी क्या बन जाएगी, आपकी पेरिकार्डियल कैविटी। ये पेरिकार्डियल कैविटी कहां से बनी, यही मेसोडर्म, ये जो आपकी मेसोडर्म थी, ये हार्ट ट्यूब के आसपास की जो मेसोडर्म है यही आपका क्या बना देती है, पेरिकार्डियल कैविटी बना देती है, ठीक है। मींस पेरिकार्डियम बनाएगी और बाद में ये जो स्ट्रेट ट्यूब थी आपकी हार्ट ट्यूब, इट विल गेट मॉडिफाई, ये थोड़ा सा मॉडिफाई हो जाती है और आपके डिफरेंट हार्ट के चैम्बर्स जो है वो बन जाते हैं, ठीक है। सो द हार्ट हैव द ट्रू चैम्बर्स, जो दो मेन ट्रू चैम्बर्स होते हैं वो होते हैं आपके ऑरिकल्स एंड द वेंट्रिकल, ठीक है। दीज आर दी मेन ट्रू चैम्बर्स। इसके अलावा अगर और चैम्बर्स होते हैं, जैसे यहाँ पे साइनस वेनोसिस है, आपका कोनस आर्ट्रियोसिस है, दीज आर नॉट द ट्रू चैम्बर्स, दीज आर एक्चुअली द असेसरी चैम्बर्स, राइट। ऐसे ही आप बाकी और थोड़े से, जैसे आप फ्रॉग वगैरह का हार्ट देखेंगे तो वहां पे आपको ट्रंकस आर्ट्रियोसिस वगैरह देखने को मिलेगा, तो वो सारे के सारे क्या है, असेसरी चैम्बर्स होते हैं। लेकिन हार्ट के जो ट्रू चैम्बर्स होते हैं वो दो ही होते हैं, ऑरिकल्स एंड द वेंट्रिकल। सो दिस इज हाउ द हार्ट इज बीइंग फॉर्म्ड। नाउ कमिंग टू द कंपैरेटिव अकाउंट ऑफ द हार्ट, दिस इज अ हाइपोथेटिकल स्ट्रक्चर विच इज शोइंग द हार्ट इन द डिफरेंट, बेसिकली द फिशेस, जो फिशेस में हार्ट होता है वो कुछ इस तरह से होता है, हाइपोथेटिकल स्ट्रक्चर है ये, जिसमें वेंट्रिकल्स होंगे आपके, वेंट्रिकल्स के बाद आपका ऑरिकल आ जाएगा और वेंट्रिकल्स के साथ ही अटैच होगी आपकी एक और एसेसरी चैम्बर कॉल्ड एज द कोनस आर्ट्रियोसिस, एंड दिस कोनस आर्ट्रियोसिस इज हैविंग द वॉल्स विद इन इट, दीज वॉल्स आर फॉर्म्ड ऑफ ओनली एंडोकार्डियम। जो भी आपके हार्ट के वॉल्स होते हैं वो सिर्फ एंडोकार्डियम से बने होते हैं, ना उसमें मायोकार्डियम होता है ना उसमें एपिकार्डियम होता है, ठीक है। सो ये कोनस आर्ट्रियोसिस इज द एसेसरी चैम्बर विच देन कॉन्टिन्यूज टू द वेंट्रल एओर्टा। वेंट्रल एओर्टा व्हाई इट इज कॉल्ड सो, बिकॉज इट रन्स
on the ventral side of the body, right? Now this ventricle that will end into the auricle, your atrium, and then atrium that will end into the sinus venosus. ठीक है, ये sinus venosus जो है ये जब बाद में जो है that will receive the blood from the common cardinal vein. ठीक है, so इस तरह से जो blood है वो run करेगा in the fishes. Now coming to the comparative account. Now first we will study with the comparative account of the vertebrates. So this is the diagram of the heart of the cyclostomes. Cyclostomes have the two chambered heart. इसमें आपके two chambered heart जो है वो present होता है. Two जो chambers हैं, first is the auricle and then is your ventricle. These are the two chambers. ठीक है, इसके अलावा आपका जो accessory chambers हैं वो भी present हैं आपके. ये आपके आपका sinus venosus and the conus arteriosus is also there. Now coming to the auricles first, the auricles are the thin walled. ठीक है, ये देख रहे हैं आप auricles जो है वो काफी thin walled chamber है और काफी elongated सा chamber आपको देखने को मिल रहा है यहां पर. So this auricle which is larger in size and is thin walled, it will communicate to the ventricle through a aperture called as the auricular ventricle aperture, right? Now the ventricle that have a thick wall. Ventricle की wall जो होती है वो comparatively thick होती है as compared to the auricle. और जो valve है यहाँ पे that is the auricular ventricular walls, उसके साथ बिल्कुल वैसे ही cords attached होती है जैसे कि Corentendi ने आपने human heart plus two में study किया होगा, उसमें भी देखा होगा. तो उसी तरह के cords जो है वो attach होते हैं यहाँ पर, जो हमारे बीच में valve है. One and only valve which is present between the auricle and the ventricle, and its name is the auriculoventricular wall. Now coming to the next chamber is the conus arteriosus. Conus arteriosus, ये bulbous arteriosus is a part of conus arteriosus. ये थोड़ा सा हमारा well developed नहीं है यहाँ पे, और उसमें single pair of आपका semi lunar walls present होते हैं, which prevent the backflow from the ventral aorta. ठीक है, so यहाँ पर seminular walls जो है वो present है आपके in the conus arteriosus. So this don't get confused, this bulbous arteriosus is a part of the conus arteriosus. लेकिन हमने बहुत detail में इसके heart को करना नहीं है, हमें सिर्फ इतना ही पता होना चाहिए कि इसमें एक auricle, एक ventricle होता है. Both are connected to each other with the auricular ventricular wall. Auricle in all the animals have a thin wall, whereas the ventricle are thick walled in all the animals. Now the next chamber is your sinus venosus. So this sinus venosus, it is a very small chamber which is present in a depression between the auricle and the ventricle. ठीक है, ये एक छोटे से depression में present है आपका sinus venosus. बहुत छोटा है in case of the heart of the cyclostome, and it opens into the auricles. Sinus venosus auricle में आके open होता है और इसकी ओपनिंग पर भी एक वॉल्व होता है, एंड दिस इज कॉल्ड एज द साइनरो आट्रियल वॉल्व. राइट, सो दिस इज ऑल अबाउट द हार्ट ऑफ द साइक्लोस्टोम्स विच इज वेरी सिंपल. सो थोड़ा सा आपने इसको देख लेना, लेकिन आपने इसका डायग्राम जरूर कर लेना, क्योंकि क्वेश्चन अगर आता भी है तो अगर हमें डायग्राम क्लियर होगा तो हम इसकी थ्योरी इजिली लिख सकते हैं. सो नेक्स्ट इज द हार्ट ऑफ द फिशेस. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. हार्ट ऑफ फिशेस भी कई बार पूछ लेते हैं. नाउ व्हाट इज इम्पॉर्टेंट अबाउट द हार्ट ऑफ फिशेस, द हार्ट ऑफ फिश दैट ऑल्सो हैव द टू ट्रू चैम्बर्स. फर्स्ट इज द ऑरिकल, देर इज अ सिंगल ऑरिकल एंड देर इज अ सिंगल वेंट्रिकल. ठीक है, तो ये दोनों ही आपके ट्रू चैम्बर्स हैं. बिसाइड दीज देर आर टू एसेसरी चैम्बर्स प्रेजेंट हियर, अनदर एसेसरी चैम्बर. First accessory chamber is the conus arteriosus and the second one is the sinus venosus. So बहुत सारे बच्चे जो है वो हमेशा इस चीज में कंफ्यूज जाते हैं और हमेशा ही गलत लिख देते हैं. सो फोर चैम्बर्स नहीं है बेटा, यहाँ पे सिर्फ टू ही चैम्बर्स है. वन इज ऑरिकल, सेकेंड इज वेंट्रिकल, एंड दीज टू आर द एसेसरी चैम्बर. जो फोर चैम्बर होता है वो आपके बर्ड्स और मैमल्स में होता है, जहां पे टू ऑरिकल्स और टू वेंट्रिकल्स होते हैं. ठीक है, सो डोंट गेट कंफ्यूज्ड. सो एसेसरी चैम्बर हियर इज कोनस आर्टेरियोसस एंड द योर साइनस विनोसिस. नाउ व्हाट इज
important about the heart of the fish, that this is a venous heart. Venous heart means this will supply only deoxygenated blood. ये जो आपका हार्ट है ये बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आएगा और आपके गिल्स में ये प्रोवाइड करेगा. ठीक है, सो ये चीज हमने ध्यान रखनी है कि गिल्स को जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है, ये थोड़ा सा मैंने रफ सा डायग्राम यहां बनाया है, ये बॉडी से जो आपका ब्लड है वो आएगा यहां पर साइनस विनोसिस में, साइनस विनोसिस से जाएगा आपका ऑरिकल, ऑरिकल से जाएगा वेंट्रिकल, एंड थ्रू द वेंट्रिकल इट विल पास टू द गिल्स, एंड थ्रू गिल्स इट विल पास थ्रू द आर्टरी कॉल्ड एज द डॉर्सल एओर्टा. डी ए मीन्स डॉर्सल एओर्टा. डॉर्सल एओर्टा बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे वेंट्रल एओर्टा होता है. द वेंट्रल एओर्टा दैट इज प्रेजेंट ऑन द वेंट्रल साइड ऑफ द बॉडी दैट रन्स on the ventral side, so called as the ventral aorta, और इसी तरह से dorsal aorta होता है जो आपकी body की dorsal side पर run करती है. ठीक है, तो gills से dorsal aorta में लेके आएगा ये pure blood means the oxygenated blood, फिर पूरी body को oxygenated blood मिलेगा and the deoxygenated blood is being supplied to the heart. So this is the heart which have only the which is getting only the deoxygenated blood, that's why this is called as your venous heart. So here we have the single circulation. जैसे ह्यूमन के केस में डबल सर्कुलेशन होती है, यहां पर सिंगल सर्कुलेशन हो रही है, एक ही फ्लो में जो है वो आपका ब्लड जो है वो फ्लो हो रहा है. ठीक है, एंड दिस हार्ट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द ब्रांकियल हार्ट. वाई इट इज कॉल्ड एज ब्रांकियल हार्ट, बिकॉज द ब्लड इज फर्स्ट बींग सप्लाइड टू द गिल्स. The bronchial terms is used for the gills. So gills को supply करता है, इसलिए इसको आप bronchial heart भी जो है वो बोलते हैं. ठीक है, so coming to the chambers, first coming to the auricles. Thus the auricle, it is a triangular structure which is present just above the sinus venosus. ठीक है, और इसका जो wall होती है वो थोड़ी thin होती है और इसमें जो आपका ऑरिकल है दैट विल ओपन टू द नेक्स्ट चैम्बर दैट इज द वेंट्रिकल थ्रू द ऑरिकुलर वेंट्रिकुलर अपर्चर. ठीक है, और जो ऑरिकुलर वेंट्रिकुलर अपर्चर होगा इन केस ऑफ द फिशेस उसमें जो है वो टू लिप्स जो है वो प्रेजेंस होते, मीन्स इट इज टू लिप्ड स्ट्रक्चर. नाउ कमिंग टू द वेंट्रिकल, सो दिस इज द वेंट्रिकल. वेंट्रिकल इज अ थिक पियर शेप स्ट्रक्चर, आप देख सकते हैं वेंट्रल साइड पे हमें वेंट्रिकल जो है वो ज्यादा क्लियर हो रहा है. सो वेंट्रिकल जो है वो आपका पियर लाइक स्ट्रक्चर है और ये काफी थिक वॉल्ड है और इसके अंदर भी बहुत सारे मस्कुलर स्ट्रैंड्स हैं. इसी तरह से इसमें जो है वो मस्कुलर स्ट्रैंड्स प्रेजेंट है और इसमें भी कॉर्डेट एंडाइने, कॉर्डेट एंडाइने बिल्कुल वैसे जैसे ह्यूमन हार्ट में होते हैं विच आर अटैच टू द वॉल्स विच From which we get the blood from auricle to the ventricle. तो यहां पर भी जो ventricle में cordate endine cords like structure है वो auricles और ventricle का बीच का जो valve है auricular ventricular valve उसके साथ attach है. ठीक है, तो यानी कि वो उसकी opening और closure में जो है वो help करते हैं, इसलिए वो cord like structure present है. अगर ये cord like structures जो है वो heart में present नहीं होंगे तो जो heart जो ब्लड है जब वो ऑरिकल से वेंट्रिकल में आ जाएगा तो उसका ब्लैक फ्लो भी हो सकता है, दोबारा से वो ऑरिकल में भी जा सकता है. इसीलिए ये कॉर्ड्स प्रेजेंट होते हैं कि एक बार ब्लड जो ऑरिकल से वेंट्रिकल में आ गया है वो दोबारा से ऑरिकल में ना जाए और वो वाल्व को क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं. ठीक है, नाउ द एसेसरी चैम्बर्स. फर्स्ट एसेसरी चैम्बर्स इज द साइनस विनोसिस. साइनस विनोसिस इट इज अ ट्रायंगुलर इलास्टिक थिन वॉल चैम्बर विच इज सीन ऑन द डॉर्सल साइड. राइट, नाउ द साइनस विनोसिस दैट विल ओपन इन टू द ऑरिकल. ये ऑरिकल में खुलेगा थ्रू योर साइनो एट्रियल वॉल्व. ठीक है, तो मैंने पहले ही बता दिया ये साइनस विनोसिस क्या करता है, पूरी बॉडी से इम्प्योर ब्लड को कलेक्ट करता है और बॉडी का इम्प्योर ब्लड जो है वो दोनों तरफ साइनस विनोसिस के जो दोनों इसके ओपनिंग्स हैं वहां पर ब्लड को ये सप्लाई कर देगा. ठीक है, और उसके बाद ये साइनस विनोसिस जो है वो ऑरिकल में ओपन करेगा, ऑरिकल को सप्लाई करेगा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, फिर ऑरिकल जो है वो वेंट्रिकल में ओपन करेगा और वेंट्रिकल फिर हमारे जो नेक्स्ट एसेसरी चैम्बर है कॉल्ड एज द कोनस आर्टेरियोसिस उसमें ओपन करेगा. नाउ दिस कोनस आर्टेरियोसिस दिस इज अ थिक वॉल्ड मस्कुलर चैम्बर जो कि
काफी ऊपर तक जाता है और इसमें टू रोज ऑफ सेमिलुनर वॉल्स होते हैं। इसके अंदर जो है वो टू रोज ऑफ सेमिलुनर वॉल्स होते हैं। नाउ दिस सेमिलुनर वॉल्स बिल्कुल वही काम करेंगे, वॉल्स हमेशा वही काम करते हैं, दे विल प्रिवेंट द बैक फ्लो ऑफ द ब्लड। ठीक है, सो उसके बाद जो ब्लड है वो चला जाएगा आपके आगे वेंट्रल एओर्टा में, और वेंट्रल एओर्टा से कहा जाएगा गिल्स में। गिल्स वेंट्रल एओर्टा क्यों? बिकॉज इट इज रनिंग ऑन द वेंट्रल साइड ऑफ द बॉडी, देन इट विल रीच टू द गिल्स। गिल्स के बाद जो प्योर ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, वो डॉर्सल एओर्टा के थ्रू पूरी बॉडी में चला जाएगा। ठीक है, सो दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर। ये स्ट्रक्चर आपने लर्न कर लेना है, बिल्कुल सिंपल सा स्ट्रक्चर है। और ये आपके वॉल्स यहाँ पे शो किए हुए हैं। ठीक है, ये देखिए आप, ये आपका वेंट्रिकल है, वेंट्रिकल में ये आपके मसल शो किए हुए हैं कि वेंट्रिकल के मसल्स कैसे थिक होते हैं। ये आपका ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर अपर्चर है, और ये आगे आपके बैक साइड पे साइनस वेनोसिस। ठीक है, और ये आपका वेंट्रिकल के बाद आ गया आपका कोनस आर्टेरियोसिस, और कोनस आर्टेरियोसिस ओपन करेगा आपका वेंट्रल एओर्टा में। ठीक है, और थोड़ी सी मॉडिफिकेशंस भी कुछ फिशेस में हमें देखने को मिलेगी, लेकिन हमने उसमें ज्यादा ध्यान नहीं देना है। हमने जो फिशेस का बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट है, ठीक है, तो इन दोनों में से आपने कोई एक डायग्राम लर्न कर लेना है, और साथ में थोड़ा सा ये वाला डायग्राम हमने ध्यान रखना है। देखो यहाँ पे सेक्शन भी दिखाया गया, सेजिटल सेक्शन, जहां पे हमें बिल्कुल क्लियर हो रहा है किस तरह से हमारा जो ब्लड है हमें मिल रहा है। दिस इज द साइनस वेनोसिस विच इज गेटिंग द इम्प्योर ब्लड फ्रॉम द बॉडी, देन इट इज बींग सप्लाइड टू द ऑरिकल, और बीच में हमारा वॉल्व है, दैट दिस इज द साइनो ऑरिकुलर वॉल्व। उसके बाद ऑरिकल से ब्लड आता है वेंट्रिकल में थ्रू योर ऑरिकुलो, दिस इज द साइनो ऑरिकल वॉल्व एंड दिस इज द ऑरिकुलो वेंट्रिकल वॉल्व। और वेंट्रिकल्स में जो है वो कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंस है, कॉर्ड इज द कॉर्डेट टेंडाइने, एंड देन द ब्लड फाइनली दैट गोज टू द कोनस आर्टेरियोसिस, एंड आफ्टर कोनस आर्टेरियोसिस टू द वेंट्रल एओर्टा एंड देन टू द गिल्स। सो दिस इज ऑल अबाउट द हार्ट ऑफ द फिशेस। नाउ देयर इज वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग अबाउट द हार्ट ऑफ द फिशेस, इज द हार्ट ऑफ द डिप्नोई। डिप्नोई जो है, इस के बारे में हमने हमारा जो चैप्टर है रेस्पिरेटरी सिस्टम वहां पे पढ़ा था। ये जो फिशेज हैं, ये कौन सी हैं आपकी? लंग फिशेज, राइट? लंग फिशेज आर द फिशेज विच हैव द स्विम ब्लैडर, इन विच द स्विम ब्लैडर विच बिहेव्स लाइक लंग, राइट? नाउ इन केस ऑफ द डिप्नोई, अभी तक हमारे जो जितने भी फिशेज हैं उन सब में हमने ये पढ़ा कि हार्ट में टू चैम्बर्स होते हैं, लेकिन डिप्नोई में आपके हार्ट जो है दैट शोज द थ्री चैम्बर्स। सो थ्री चैम्बर्स कहां से आ गए? इट हैव द इनकम्प्लीटली डिवाइडेड एट्रियम। ठीक है, तो यहां पर ऑरिकल्स जो है वो आपका टू चैम्बर, टू ऑरिकल्स प्रेजेंट है, और दोनों ऑरिकल्स के बीच में जो डिविजन है दैट इज इनकम्प्लीट। They are separated by the interauricular septum, और उनके बीच में foramen of ovale एक foramen है जो कि दोनों auricles के बीच में present है। Means जो आपका fishes का जो heart था, जहां पे एक auricle और एक ventricle था, अब dipnoi के केस में क्या हो गया है? Incompletely divided आपका two auricles है और single ventricle है, और दोनों के बीच में एक foramen यानी कि एक hole है, called as the foramen of ovale, and this septum which is dividing two auricles is called as the, it is called as the interauricular septum। ठीक है, और यहां पर जो आपका conus arteriosus है, ये जो आपका ऊपर वाला पार्ट था फिश के हार्ट में, conus arteriosus, यहां पे मैंने बनाए थे, यहां पे टू आपके टू पेयर ऑफ वॉल्व प्रेजेंट है, लेकिन यहां पर डिप्नोई में ऐसा नहीं है, यहां पे क्या है? स्पाइरल वॉल्व प्रेजेंट है, स्पाइरल वॉल्व प्रेजेंट है, जिसकी वजह से आपका जो डीऑक्सीनेटेड और ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो दोनों का दोनों क्या होता है, थोड़ा सा आपस में सेपरेट हो जाता है। इसकी वजह से ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीनेटेड ब्लड सेपरेट हो गया, इसकी वजह से जो आपके लंग फिशेज हैं उनमें थोड़ा सा डबल सर्कुलेशन हमें देखने को मिलता है। ठीक है, डबल सर्कुलेशन बिल्कुल वैसे जैसे ह्यूमन के केस में होता है, वेयर वी हैव द डिफरेंट, दैट इज द डिफरेंट सर्कुलेशन, पल्मोनरी सर्कुलेशन एंड द सिस्टेमिक सर्कुलेशन। पल्मोनरी सर्कुलेशन विच इज बिटवीन द हार्ट एंड द लंग्स,
एंड सिस्टेमिक दैट इज बिटवीन द हार्ट एंड द बॉडी. सो यहां पर आपके लंग्स कौन है? हियर वी डोंट हैव द ट्रू लंग्स बट वी हैव द स्विम ब्लैडर. सो स्विम ब्लैडर और हार्ट के बीच में पल्मोनरी सर्कुलेशन हो रही है और बॉडी और हार्ट के बीच में जो है वो आपकी जो सर्कुलेशन है दैट इज द सिस्टेमिक सर्कुलेशन. सो दिस इज इम्पॉर्टेंट थिंग विच हैपन्स इन केस ऑफ द लंग फिशेस. जो अगर फिशेस का क्वेश्चन अगर आपको आता है फिश हार्ट के ऊपर तो ये हमें मेंशन करना पड़ेगा. सो दिस इज ऑल अबाउट द हार्ट ऑफ द फिशेस.